हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त हकीम वासिक आपकी खिदमत में एक और नई वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं, हम आपकी सेहत से जुड़ी हुई नई नई वीडियो बनाते हैं। तो इसलिए जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकॉन प्रेस कर दे ताकि हमारी वीडियो आपके पास आसानी से पहुंचती रहे। तो बिना देर किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, बहुत जल्दी ही सर्दी का मौसम शुरू होने वाला है और हमारी फैमिली के अंदर किसी न किसी को नज़ला रहता है, किसी को सिर में दर्द रहता है, किसी के गले में खराशें लगती है और किसी को गले में तकलीफ रहती है, या किसी की आवाज़ बैठ जाती है और किसी को नज़ले की वजह से कान बंद हो जाते हैं, या फिर नाक बंद रहती है, या नाक से पानी निकलता है। तो ऐसे लोगों के लिए ये वीडियो बहुत फ़ायदेमंद होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर एक ऐसी यूनानी दवाई के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो आपके नज़ले को जड़ से ख़त्म कर देगी। नज़ला एक ऐसी बीमारी है जिसका वक्त रहते इलाज कराना चाहिए, नहीं तो नज़ले की वजह से आपको बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। नज़ले की वजह से आपके बाल सफ़ेद हो जाते हैं। नज़ला अगर कान में अड़ जाए तो कान को खराब कर देता है। कुछ लोगों को नज़ले की वजह से कान बहने लग जाता है और कुछ लोगों को नज़ले की वजह से आवाज़ कम आने लगती है और कुछ लोगों को मुस्तकिल छींकें आती रहती है, या हर वक्त सिर भारी भारी रहता है। तो ऐसे लोगों को परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम आज बात करेंगे हमदर्द की जोशिना के बारे में। जोशिना हमदर्द कंपनी का बहुत पुराना प्रोडक्ट है, और अगर हम बात करें हमदर्द कंपनी के बारे में, तो हमदर्द कंपनी बहुत ज़्यादा भरोसेमंद और पुरानी कंपनी है और आपकी खिदमत में कई सालों से काम कर रही है। जोशिना नज़ले की सबसे अच्छी दवाई है, जो आपके नज़ले को जड़ से ख़त्म कर देगी। तो बात करते हैं जोशिना के फॉर्मूले के बारे में। जोशिना के अंदर अलसी, उन्नाब, अमलतास, खातमी, खुबाजी, मुलेठी, नौशादर, गवाजबान, सपिस्ता, तुलसी, पुदीना आदि पड़ा हुआ है। ये देसी जड़ी बूटियों द्वारा तैयार किया हुआ सिरप है और इस दवाई का कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। जोशिना बच्चों को और बड़ों को दोनों को दे सकते हैं। अब मैं आपको जोशिना के सही इस्तेमाल का तरीका बताता हूँ। जोशिना का इस्तेमाल सुबह और दोपहर 1 चम्मच 1 कप गर्म पानी में मिलाकर चाय की तरह एक एक घूंट करके पिए। जोशिना रात को सोने से पहले पीने में बहुत फायदेमंद है और जोशिना का सही तरीका भी है। जोशिना आपकी फैमिली के लिए बहुत अच्छी सिरप है और जोशिना आपको किसी भी मेडिकल या यूनानी दवाखाने पर आसानी से मिल जाती है, या आप इसे ऑनलाइन भी फ्लिपकार्ट या अमेज़न से आसानी से मंगवा सकते हैं। इसी तरह की वीडियो के लिए आप हमसे जुड़े रहिए और किसी भी मालूमात के लिए हमें कमेंट करें और लाइक करें, और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारे चैनल हकीम वासिक को सब्सक्राइब करें। कल फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो लेकर, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।